गुड मॉर्निंग एवरीवन मो विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुच्ची ओडिशा चॉइस को। आज होचे जून मास 29 तारिख शनिवार। चलतु सकाळ खबर उपरे नजर पकेइबा पूर्वर समस्त को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखिबा सहित समस्ते वीडियो को लाइक आ चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुथिबा ऑल बेल आइकन दबाइबा भूलिबे नाही। यह सहित आपण मानकर केउं जिला निश्चय भावे कमेंट करेंगे। चलतु खबर पर नजर पकेइबा। लेट स्टार्ट होचे गणशिक्षा विभाग अधीन रे थिबा मोट 80टी युक्त 2 महाविद्यालय रे चलित शिक्षा वर्षर सीट वृद्धि करने नहीं उच्च माध्यमिक शिक्षा निर्देशालय पक्षर निष्पत्ति निया जाइथिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अट होचे वर्षा पई निया गला बड़ निष्पत्ति। आगामी 2 मास पर्यंत अधिकारींकर छुट्टी बातिल पाई निर्देश। तेबे दिल्ली रे एबे प्रबल वर्षा पर अनुष्ठित होइथिबा जरूरीकालीन बैठक रे एक बड़ निष्पत्ति निया जाइछे। उपराज्यपाल तेबे एलजी सेक्शनक एही बैठक रे अध्यक्षता करिथिबा बेले छुट्टी रे जाइथिबा वरिष्ठ अधिकारी को तुरंत ड्यूटी को फेरिबा को निर्देश दैछंती। एथि सहित 2 मास पर्यंत अधिकारी को छुट्टी बातिल करिथिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अटे होचे बदलै पारे मेक इन ओडिशार ना मंत्री देले इशारा। जानंतु ओडिशा को केते टंकार निवेश आनिबा को सरकार रखिछंती लक्ष्य, जार जरिया 2.5 लाख कोटी टंकार पुंजी निवेश आनिबा को सरकार लक्ष्य रखिथिबा कहिसंती शिल्प मंत्री। परवर्ती अटे होचे एमटीएसएफ हाबिलदार पई बाहरिला 8326 टी पोस्ट। तेबे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ऑफिशियल वेबसाइट ssc.gov.in रे मल्टी टास्किंग स्टाफ परीक्षा 2024 पई विज्ञप्ति प्रकाश करिसंती। जदि आपण 10म पास करिसंती तेबे आश्रयी प्रार्थी माने जुलाई 31 किंबा ता पूर्वर एसएससी एमटीएस 2024 पई ऑनलाइन रे आवेदन करि पारिबे। परवर्ती अट होचे जियो पर एयरटेल देला झटका। जुलाई 3 तारिख रु सारा देश रे महंगा हेबो रिचार्जर प्लान। जियो पर एयरटेल महंगा करि अछि। तेबे जुलाई मास 3 तारिख रु सारा देश रे महंगा हेबो एयरटेल प्रीपेड और पोस्टपेड सर्विस। तेबे 11 रु 21% बढ़िबो टारिफ रेट। तेबे उभय भॉइस और डाटा प्लान रे बढ़िछि टारिफ। एबे 28 दिनिया वैलिडिटी एवं 2 GB डाटा सहित एयरटेल रो सबुठ सस्ता प्लान रो मूल्य रहिबो 199 टंका। एथिरे दैनिक अनलिमिटेड कॉल और 100 SMS मिलिबो। एही प्लान पूर्वरु थिला 179 टंका थिला, एबे होई जाइछि 199। परवर्ती अट होचे बंद होई जिवो कि अग्निवीर योजना। सांसदर मिलिला संकेत। सांसदर मिलित अधिवेशन को गतकाली संबोधन करिसंती राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। से निजे अभिभाषण रे सरकार सफलता को उत्साहन करिसंती। तेबे यार भितरे किंतु सबुठु बड़ कथा हेउचे राष्ट्रपति अग्निवीर योजना ना सुधा उठै नाहती बोली सूचना आसु अछि। परवर्ती अटे होचे मनोज आहुजा राज्यर नुआ मुख्य शासन सचिव नियुक्ति नहीं प्रकाश पाइला विज्ञप्ति। मनोज आहुजा हेबे राज्यर नुआ मुख्य शासन सचिव। 1990 मसीहार एही आईएएस ऑफिसर पदवी जेनांक पर राज्यर नुआ मुख्य शासन सचिव हेबे। एने साधारण प्रशासन विभाग तरफ विज्ञप्ति प्रकाश पाई। परवर्ती अटे होचे नीट प्रसंग उठाइबा बेले राहुलंकर माइक्रोफोन बंद करा जाइथिला बोली अभियोग आनिला कांग्रेस। तेबे लोकसभा रे नीट प्रसंग उठाइबा बेले कांग्रेस नेता राहुल गांधींकर माइक्रोफोन को बंद कर दिया जाइथिला बोली दल पक्षर अभियोग होइছে। तेबे कांग्रेस एक वीडियो शेयर करी राहुल गांधी बाचस्पति ओम बिरला को माइक्रोफोन पर निवेदन करिथिबार एक तेबे सोशल मीडिया पोस्ट करिथिबा राहुल सूचना रहु अछि। परवर्ती अटे होचे रथ यात्रा पई गड़िब 315 स्वतंत्र ट्रेन। रेलमंत्री बड़ घोषणा। जुलाई 7 रे विश्व प्रसिद्ध रथयात्रा। यहाको नै पुरी रे लक्ष लक्ष भक्तों समागम हेबो।
एहाकु दृष्टि रखी 315 स्वतंत्र ट्रेन चलाइबे रेलमंत्री अश्विनी वैष्णव सूचना देइछन्ते। तेबे शुक्रवार दिल्ली में मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी सहित आलोचना पर से एने जणाइछन्ते। तेबे ट्रेन गुड़िक राज्यर समस्त अंचल को पहुँचब। यह छड़ा 15,000 यात्री रहिबा बेले टेंट लगाजिबो बोली रेलमंत्री कहिछन्ते। परवर्ती अपडेट होचे जियो यूजर्स को पई झटका 22% बढ़िला विभिन्न प्लान र टारिफ प्लान और ग्राहकों को झटका लगिला। अनलिमिटेड 5G सेवा बंद कर देइछे जियो। किछि निर्दिष्ट प्लान सहित अनलिमिटेड 5G सर्विस देवा को कंपनी स्थिर करिअछि। अन्यपटे अनलिमिटेड और पोस्टपेड प्लान र दाम बढ़ाइला रिलायंस जियो। तेबे जुलाई मास 3 तारिख लागू हेबाकू जाउचे एही नुआ दर। तेबे एबे लोक माने अधिक टंका दे सेमानंकर मोबाइल रो रिचार्ज करिबा पे जिबे। वर्तमान जियो तरफरो 155 टंका रिचार्ज जोठी आपण करुथिले एबे 3 तारिख ठारू सहीटा हे जिवो 199 टंका। सही परी आपण 209 टंका जोटा रिचार्ज करथिले सेटा 249 टंका हो जिवो। सही परी 239 टंका जोटा रिचार्ज करथिले सेटा 299 हो जिवो। सही परी 299 टंकाटी 339 टंका हो जिवो। सही परी 349 टंकाटा हो जिवो 399 टंका। सही परी 399 टंका रिचार्ज प्लानटा हो जिवो 499 टंका। तेबे बुझी पारुथिबे 22% बढ़ी अछि जियोर प्लान उपर। परवर्ती अर्डर होचे महाराष्ट्र बजेट 2024 रे एक बड़ घोषणा। महिला को प्रति मासरे मिलिबो 1500 टंका भत्ता। परिवार पिछा 3टी मागणा सिलिंडर मिलिबो। सरकार कले बड़ घोषणा। महाराष्ट्र उपमुख्यमंत्री अजित पवार शुक्रवार विधानसभा राज्य बजेट 2024-25 उपस्थापन करिसंते। एही बजेट रे महिला को मासिक 1500 टंका भत्ता देबाको घोषणा करा जायचे। 21 रु 60 वर्ष बयसर महिला को एही भत्ता मिलिबो। तेबे आसंता अक्टोबर राज्य रे विधानसभा निर्वाचन अनुष्ठित हेबाको जाउचे। अजित पवार विधानसभा निज बजेट अभिभाषण रे कहिसंते जे मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना जुलाई मासरो कार्यकारी हेबो। यह सहित चाषींकर 44 लाख चाषींकर विद्युत बिल देय मध्य छाड़ हेबो। सेहीपरि एतिक नुहे समस्त योग्य झील मानकु वृत्तिगत पाठ्यक्रम रे मागणा शिक्षा मध्य प्रदान करा जिवो। एही पाठ्यक्रम गुड़िक पई सरकार ही देय देबे सूचना आसुअछि। यह सहित मागणा सिलिंडर मध्य 3टी जोगाई दिया जिवो एपरि बंदोबस्त होइछि। परवर्ती अर्डर होइछि HCL रे पूर्ण हेबो जूनियर मैनेजर पदवी। दरमा 1,20,000। हिंदुस्तान कपर लिमिटेड रे चाकरी खोजुथिबा युवकंक पई एक बड़ सुजोग। एथिपाई जूनियर मैनेजर पदवी पूर्ण हेबो। एने HCL विज्ञप्ति प्रकाश करिसंते। एही नियुक्ति माध्यम रे कैडर आधार रे जूनियर मैनेजर पदवी पूर्ण हेबो। ऑनलाइन माध्यम रे आवेदन करिबा पई पड़िबो। एने उभय पुरुष एवं महिला आवेदन करि पारि। परवर्ती अटे होचे चाषी को मिलिबो 6000 टंका बैंक खाता रे मिलिबो। एही नुआ योजना रे चाषी को मिलिबो 6000 टंका। एबे ही करंतु आवेदन। आर्थिक भावे दुर्बल थिबा चाषी पई सरकार आउ एक योजना कार्यकारी करुछंती। तेबे प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना भली एहा योजनार भी चाषी को वर्ष को 6000 टंका जोगाई दिया जाउचे। जो माने पूर्वरो एही योजना रे शामिल हेबा पे आवेदन करिथिले सेमानंक अकाउंट रे टंका डिपोजिट करिसंती सरकार। प्रति किस्ती रे चाषी अकाउंट रे प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना रे 2000 टंका लेखा मिलुछि बा पीएम किसान योजना रे मिलुछि। तेबे एही योजना रे बे आवेदन चालू अछि। तेबे आपण माने जदि आवेदन करि नाहंती किसान योजना रे तुरंत एबे आवेदन करंतु। एथिपई आपणक पाखरे डॉक्यूमेंट रहिबा दरकार। आधार कार्ड, पान कार्ड, आवास प्रमाणपत्र,
पास साइज फोटो सेहीपरि मोबाइल नंबर जमी प्रमाणपत्र बैंक पासबुक ईमेल आईडी राशन एवं समस्त डॉक्यूमेंट आपणकर दरकार। परवर्ती अटे होचे बंगोपसागर रे सृष्टि हैला लघुचाप आसंता 3 दिन जाए विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा संभावना रहुचे। समुद्र भितर को न जावाई मत्स्यजीवी को परामर्श दिगला। तेबे बंगोपसागर रे सृष्टि लघुचाप उत्तर पश्चिम बंगोपसागर संलग्न उत्तर ओडिशा उपकूल रे लघुचाप सृष्टि होइছে जहा फल आसंता 3 दिन राज्य में प्रबल वर्षा हेबा नहीं आकलन करिছে पाणीपाग विभाग। तेबे आसंता 24 घंटे किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा नहीं पूर्वानुमान करिছে भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र। आसंता 30 तारिख जाए वर्षा लगी रहिब। लघुचाप प्रभाव में किछि दिन समुद्र अशांत रहिब। तेणु आगामी 3 दिन जाए समुद्र मध्य को न जावाकू मत्स्यजीवी मानक परामर्श दि जाइए। तेबे वर्तमान सुधा राज्य में 34% कम वर्षा होइছে। परवर्ती अटे होचे सरकार एपेटे कहउछंती मद बंद होइजिब। एपेटे मद दुकान खोलिबा पई लाइसेंस देले नुआ दुकान खोलिला सरकारंकर दोमुहा नीति बंद हेबनी मद। तेबे कोरापुटी रे खोलिला 8टी देशी मद दुकान। सारा राज्य में मद बंद हेबो बोली चर्चा हेउचे। तेबे मुख्यमंत्री मोहन माझी मद बंद को नहीं कड़ा पदक्षेप नेबा बेले समस्ते आशा करथिले, मात्र यह नहीं एक बड़ खबर। बरम कोरापुटी रे 8टी देशी मद दुकान खोला जाइए जहाको ने राज्य सरकार को सीधासलख टार्गेट करिछंती कांग्रेसर वरिष्ठ नेता तथा जयपुर विधायक तारा प्रसाद बाहिनीपति। परवर्ती अड्डा होचे आसिला सुभद्रा योजना को ने एक बड़ अपडेट। सुभद्रा योजना को नहीं आईन मंत्री बड़ बयान। तेबे खूब शीघ्र आरंभ होब सुभद्रा योजना जहाँ निर्वाचन रे प्रतिश्रुति दिया जाइथिला एबे रूपरेख देवे सरकार। शुक्रवार ने सूचना देइछंती आईन मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन। एबे सुभद्रा योजनार तेबे मॉडलिटी तैयारी चलीছে। ଏହା ପରେ क्रियानुष्ठान हेब बा अप्लाई करिवे महिला। तेबे शीघ्र प्रस्ताव रूपरेख लोकों सामनाक आसिबो बोली कहिछंती आईन मंत्री। तेबे यह छड़ा निष्पत्ति अनुसार राज्यर सबु महिला को सुभद्रा टंका मिलिबो बोली से सूचना दे कहिछंती। महिला शिशु विकास विभाग संपूर्ण भावे यही योजना को महिला पाखे पहुँचाइबा पई प्रस्तुत रहिছে। बस यही था इनफॉरमेशन। वीडियो शेष पर्यंत देखिथिबार बहुत बहुत धन्यवाद।